रही हूँ इंडिया के टॉप 5 फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन। सो मैं स्टार्ट करती हूँ पहले नंबर से। दैट इज़ सैमसंग फुली ऑटोमेटिक टॉप लोड वॉशिंग मशीन। ये आपको सैमसंग की 7.5 kg इन्वर्टर 5 स्टार फुली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन अवेलेबल है जो आपको मिलेगी। इसकी फुली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन 7.5 kg की कैपेसिटी है। एनर्जी जो इसका रेटिंग स्टार है दैट इज़ 5 स्टार। वारंटी इसको आप पे मिलेगी, प्रोडक्ट पे जो वारंटी अवेलेबल है वो है 3 साल की वारंटी और 12 साल की मोटर पे वारंटी आपको अवेलेबल होगी। ये फुली ऑटोमेटिक है टॉप लोड वॉशिंग मशीन। कैपेसिटी लाइक आई सेड बिफोर 7.5 kg। सुटेबल फॉर फैमिलीज़ 4-5 मेम्बर्स के लिए सुटेबल है ये। स्पेशल फीचर्स इसमें है डिजिटल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी है, चाइल्ड लॉक है, डिले एंड, मैजिक डिस्पेंसर, इको टब क्लीन। इसमें सारी की सारी आपको ये सारी क्वालिटीज़ भी मिलेंगी इस वॉशिंग मशीन में जो मैंने आपको बताया, सैमसंग फुली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन। इसका डिस्काउंटेड प्राइस मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लीव कर दूंगी, आप वहाँ से जाके डायरेक्ट परचेज़ कर सकते हैं जो आपको डिस्काउंटेड प्राइस अवेलेबल होगा। अगर आप आसपास से भी मतलब लाइक पता करना चाहते हैं आप पता कर सकते हैं एंड देन यू कैन परचेज़, वहाँ पे भी आप रेट पता कर सकते हैं, यहाँ के थ्रू भी आप परचेज़ कर सकते हैं। यू विल गेट ऑन डिस्काउंटेड प्राइस, सो हैप्पी परचेज़। मैं बात करूँगी सेकंड टॉप मोस्ट फेमस ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन की जो है LG 5 स्टार फुली ऑटोमेटिक टॉप लोड वॉशिंग मशीन। सो ये फुली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन, इसकी बेस्ट वॉश क्वालिटी है। एनर्जी एंड वाटर एफिशिएंट कैपेसिटी इसकी 7 kg है। सुटेबल फॉर लार्ज फैमिलीज़, जितनी भी बड़ी फैमिलीज़ हैं उसके लिए सुटेबल है। एनर्जी रेटिंग इसकी 5 स्टार है। बेस्ट इन क्लास एफिशिएंसी है एंड मैन्युफैक्चर वारंटी इसके साथ आपको मिलेगी 2 साल की कॉम्प्रिहेंसिव और मोटर पे 10 ईयर्स की। सो 780 RPM विच इज़ हायर स्पिन स्पीड्स हेल्प इन फास्टर ड्राइंग, जल्दी इसमें कपड़े ड्राई हो जाते हैं। सो मैं आपको और भी बता देती हूँ वॉश प्रोग्राम्स, प्री वॉश प्लस नॉर्मल, टब क्लीन, एक्वा रिजर्व, टर्बो वॉश, जेंटल। वूल और साड़ी जैसे जितने भी हैवी क्लॉथ्स होते हैं वो सब भी आप इसमें ईज़िली कर सकते हैं, दैट विल बी ईज़िली वॉशेबल। सो ऑल्सो इंक्लूडेड इन द बॉक्स 1 वॉशिंग मशीन आएगी, 1 एंटी रैट कवर, 1 ओनर्स मैनुअल, OT हॉस, ड्रेन हॉस, QRG डिटर्जेंट पाउडर, 200 ग्राम पैकेट इसके साथ आपको मिलेगा। सो दैट्स ऑल अबाउट द सेकेंड टॉप मोस्ट वॉशिंग मशीन अबाउट इट। सो इसका डिस्काउंटेड प्राइस अगेन आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, सो वहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं प्राइस। दैट विल बी ऑब्वियसली कम है, जो बाकी आपके आउटलेट्स जो नियर बाय हैं उससे बहुत ज़्यादा कम है, सो आप वहाँ से भी चेकआउट थ्रू कर सकते हैं। थैंक यू। अब मैं बात करूँगी थर्ड टॉप मोस्ट विच इज़ LG फुली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन की। LG 7.0 किलोग्राम की है ये इन्वर्टर फुली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन। इसमें कलर जो आपको अवेलेबल है दैट इज़ रेड फ्लोरल। स्पेशल फीचर इन्वर्टर इसमें ऑलरेडी इनबिल्ट है। आइटम डायमेंशंस इसके मैं लेंथ, विड्थ एंड हाइट बता देती हूँ। लेंथ इसकी 54 है, विड्थ इसकी 54 है, हाइट इसकी 91 सेंटीमीटर्स है। आइटम इसका वेट है 32 kg, कैपेसिटी इसकी 7 kg। एक्सेस लोकेशन जो इसकी टॉप लोड, वोल्टेज 220 वोल्ट्स की है। कंट्रोल टाइप फुली ऑटोमेटिक। मैक्सिमम रोटेशनल स्पीड जो है इसकी 780 RPM के हिसाब से है। सो फुली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन 7 kg। वारंटी इसके साथ आपको अवेलेबल होगी 2 ईयर्स जो आपको प्रोडक्ट के साथ अवेलेबल होगी, इन 10 ईयर्स ऑन मोटर। सो स्मार्ट इन्वर्टर टेक्नोलॉजी 5 स्टार रेटिंग में है। जेट स्प्रे इसमें ऑलरेडी इनबिल्ट है। 3 स्मार्ट मोशन के साथ, टर्बो ड्रम के साथ इंक्लूडेड है। सो दैट्स ऑल अबाउट दिस टाइप ऑफ टॉप मोस्ट थर्ड वॉशिंग मशीन इन इंडिया विच यू कैन गो फॉर। आप इसको भी परचेज़ कर सकते हैं, इनको भी एज ऑप्शन में रख सकते हैं। इसका भी डिस्काउंटेड प्राइस एज अ डिस्क्रिप्शन, सबके डिस्काउंटेड प्राइस डिस्क्रिप्शन में दे दिए गए हैं, वहाँ से भी डायरेक्ट परचेज़ कर सकते हैं विच इज़ सेफ़ एंड सिक्योर नाउ डेज़।
कोरोना के इस माहौल में आप ऑनलाइन परचेजिंग करें जिसमें आपको डिस्काउंटेड भी मिलते हैं एंड एवरीथिंग यू विल गेट व्हाट यू डिज़ायर। सो दैट्स ऑल। नेक्स्ट जब हम बात करते हैं फोर्थ टॉप मोस्ट की, सो चलिए आइए बात करते हैं। अब मैं बात करूँगी द फोर्थ टॉप मोस्ट वॉशिंग मशीन इन इंडिया, वर्लपूल 7 kg 5-star फुली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन। सो ये 12 वॉश प्रोग्राम्स है इसमें, डेली, हेवी, डेलिकेट, वाइट्स, हार्ड वाटर वॉश, इको वॉश, वुलन, बेडशीट, रिंस प्लस स्पिन, वॉश ओनली, एक्वा स्टोर, 1 2 3 वॉश सिस्टम के साथ है। जस्ट 3 सिंपल बटन्स विल इनेबल कंप्लीट वॉश साइकिल। LED डिजिटल डिस्प्ले है इसके ऊपर, स्पीरो वॉश एक्शन है, गिव्स अ सुपीरियर लोड मूवमेंट विद बेटर रोल ओवर, इंश्योर मोर यूनिफॉर्म एंड थॉरो वॉश। इसमें आपको मिल जाएगी हार्ड वाटर वॉश टेक्नोलॉजी है, 6 सेंस स्मार्ट सेंसर्स हैं, ऑटोमेटिकली सेंसर्स एंड इंडिकेट्स लो वोल्टेज एंड वाटर कंडीशन। 5 स्टार इसकी रेटिंग है, सेफ मोर देन 2 बकेट्स ऑफ वाटर। जो नॉर्मल हर वॉशिंग मशीन में पानी लगता है उससे कहीं ज़्यादा कम लगता है विथ एवरी वॉश। सो ये है फोर्थ टॉप मोस्ट वॉशिंग मशीन। अब मैं आपको बता देती हूँ फिफ्थ वॉशिंग मशीन के बारे में। सो आइए अब मैं बात करूंगी लास्ट नॉट द लीस्ट सैमसंग इन्वर्टर 5-star फुली ऑटोमेटिक फ्रंट लोडिंग वॉशिंग मशीन की। इसमें फुली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन है, 7.5 kg इसकी कैपेसिटी है, एनर्जी रेटिंग इसकी 5 स्टार, वारंटी इसकी 3 साल प्रोडक्ट में है और 12 ईयर्स ऑन मोटर। फुली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन, कैपेसिटी 7.5 kg, सुटेबल फॉर फैमिलीज़ 4 to 5 मेम्बर्स के लिए सफिशेंट है। स्पेशल फीचर्स इसमें डिजिटल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी, चाइल्ड लॉक, डिले एंड मैच डिस्पेंसर, इको टब क्लीन। सो दैट्स ऑल अबाउट द सैमसंग इन्वर्टर 5-star फुली ऑटोमेटिक फ्रंट लोडिंग वॉशिंग मशीन। ये तो आपको मैंने सारी वॉशिंग मशीन्स के अब तक अच्छे से डिस्क्रिप्शन बता दी है एंड ऑल ऑफ द वॉशिंग, जितने भी मैंने 5 आपको टॉप मोस्ट वॉशिंग मशीन्स इन इंडिया बताई हैं, इसका सारा डिस्क्रिप्शन में मैं एज अ डिस्काउंटेड प्राइस का लिंक नीचे डाल दूँगी। सो यू कैन ऑल्सो आप वहाँ से भी गो थ्रू कर सकते हैं, ईज़िली वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हैं। एंड होपफुली आपको इन 5 वॉशिंग मशीन्स में से आसानी हो जाए सेलेक्ट करने के लिए कि आपकी फैमिली के लिए विच वन इज़ सुटेबल, कौन सी सुटेबल बेस्ट है। सो हैप्पी परचेज। Thank you so much for watching and please do like, share, subscribe as much as you can so everyone will get the vital information, सबको information पहुँच सके। So that's all. Stay home, stay safe. जय माता दी. Take care.